वेलकम टू माय वीडियो, वेलकम टू माय ब्लॉग। तो गाइस आज मैंने सोचा था आपको कुछ अलग दिखाएंगे यार, लेकिन मैं अभी सो के जो सोच रहा हूँ तो देखा इधर बारिश बहुत जोरों से हो रहा है और पूरा अंधेरा अंधेरा सा हो गया। इसके लिए मैं कहीं जा नहीं पाऊँगा, तो ऐसे ही थोड़ा सा बना दिया वीडियो, सोचा डाल दो। क्योंकि आपको दिखाता हूँ यहाँ पे बहुत ज़ोरों से बारिश हो रही है। मैंने सोचा था आज किधर तो घूमने चलेंगे, लेकिन जा नहीं पाए। इसके लिए आपको दिखाते हैं।